एक शानदार मस्कुलर ब्राउन कुत्ता जो स्पाइडरमैन जैसा सूट पहने हुए है। आसमान में एक हवाई जहाज उड़ रहा होता है। अचानक उसके एक इंजन से धुआं निकलता है। प्लेन तेजी से नीचे गिरने लगता है। स्पाइडर डॉग एक बड़ी छलांग लगाता है। जाल खींचता है, लेकिन टूटने की कगार पर होता है। तभी स्पाइडर डॉग करता है डबल वेब शूट और प्लेन को फिर से संतुलन में लाता है। स्पाइडर डॉग नीचे जाकर लैंडिंग गियर पर चढ़ी छलांग लगाता है और धीरे धीरे हवाई जहाज को सुरक्षित जमीन पर उतार देता है। प्लेन से पायलट झांक कर देखता है। नीचे खड़ा है एक हीरो डॉग